गाइस, छींक हमारी बॉडी का एक बहुत ही पावरफुल सिक्योरिटी सिस्टम होती है। मतलब कि कोई भी बैक्टीरिया कीटाणु आपकी नाक के थ्रू आपके शरीर में प्रवेश करना चाहे तो आपकी बॉडी तुरंत एक्टिव होती है और छींक के थ्रू उस चीज़ को बाहर निकाल देती है। छींक लगभग जो आती है उसकी स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से होती है और छींक आते समय इंसान का दिल लगभग 1 सेकंड के लिए धड़कना रुक जाता है। अगर छींक को रोका जाए तो लोगों के कान के ड्रम फट जाते हैं और लोग बहरे हो जाते हैं। उसके अलावा ये आँखों पर भी इफ़ेक्ट कर सकती है, आँखों की नसों को ख़राब कर सकती है और कभी कभी तो कुछ केसेस में देखा गया है कि छींक रोकने की स्थिति में दिमाग पर भी बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। तो गाइज़, अपनी बॉडी के इस पावरफुल सिक्योरिटी सिस्टम के बारे में आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही फैक्ट्स को जानने के लिए टोटल फैक्ट नॉलेज को अभी सब्सक्राइब करें।